अस्सलाम वालेकुम जी। मेरे पास गाड़ी लिंकॉन है, टाउन कार 2007 मॉडल। गाड़ी में मिसफायर है, गाड़ी स्टार्ट है अभी, ठीक है। और आप देख सकते हैं ये गाड़ी मिसफायर कर रही है, ठीक है। तो अभी मैं इसको कंप्यूटर लगा के चेक करता हूँ कि इसमें क्या मसला है। PCM इसमें रीड कोड, इसमें कॉइल नंबर ABENG, ठीक है। EGR का कोड है। अब इसमें लाइव डाटा में जाकर मैं इसका पावर बैलेंस में चेक करता हूँ। स्पेशल फंक्शन पावर बैलेंस, इसमें 7 नंबर में मिसफायर है सिर्फ और सिर्फ। बाकी जो कॉइल हैं वो कोड आ रहे हैं ABE, ये जो है वो इसलिए कोड आ रहे हैं कि कस्टमर ने वो कनेक्टर खोले थे चेक करने के लिए। तो अभी जो करंट मिसफायर है वो 7 नंबर पर है, आप देख सकते हैं ये 7 नंबर है, 7 नंबर में मिसफायर है। तो चलें चेक करते हैं, बोनेट खोल के देखते हैं कि इसमें क्या मसला है। और मैं आपको बताऊंगा कि इसमें नंबरिंग कहाँ से शुरू होती है, 1 नंबर कहाँ है और 8 नंबर कहाँ है, इसमें बैंक 1 और बैंक 2 किस तरफ है। मैं आपके साथ वही शेयर करता हूँ। मैं आपको पहले बताऊं कि 1 नंबर किस तरफ आता है। आप गाड़ी के फ्रंट साइड पे खड़े हो जाएं, ठीक है। तो ये जो पैसेंजर साइड है, ठीक है, कोई भी फोर्ड है, फोर्ड एक्सपीडिशन है, फोर्ड एक्सप्लोरर है, तो उनका नंबर 1 जो आएगा वो इस तरफ आएगा, ठीक है। ये 1 नंबर है, 2 नंबर, 3 नंबर और 4 नंबर, ठीक है। और ये जो है बैंक 2 होता है, ठीक है। इस साइड पर बैंक 2 में 5, 6, 7 और 8, ठीक है। बैंक 1 उस साइड पर है और बैंक 2 इस साइड पर है, ठीक है। तो हमारा जो प्रॉब्लम है वो है 7 नंबर में, ठीक है। 7 नंबर जो है वो ये हमारी कॉइल का कोड है। तो मैं अभी इस कॉइल को चेंज करता हूँ और देखता हूँ इसमें कॉइल में मसला है या प्लग वगैरह में, लेकिन कॉइल का कोड है तो डेफिनेटली कॉइल में ही मसला होगा। ये 5 नंबर है, 6 नंबर और 7 नंबर, ठीक है। जो अभी प्रॉब्लम आ रहा है वो 7 नंबर में है, ठीक है। ये कॉइल है और 8 नंबर ये है। तो मैं अभी इसको चेंज करता हूँ कॉइल को। इसमें जो बोल्ट है वो 7 नंबर का है। ये इसकी कॉइल है। अभी मैं एक और कॉइल लगा चेक कर रहा हूँ। ये अभी मैंने कॉइल 7 नंबर लगा दिया और पुरानी कॉइल ये है, ठीक है। तो बाकी इसको लगाना है वापस।
ये अभी फिटिंग कर दिया, तो अब मैं इसको स्टार्ट करके चेक करता हूँ। अभी पावर बैलेंस में चेक करता हूँ मैं। देखते हैं कि मिसफायर नहीं है अभी। इसको कोड क्लियर करता हूँ। तो अभी मिसफायर नहीं है गाड़ी में, ठीक है। 7 नंबर कॉइल का इशू था, वो क्लियर हो गया। और जो बाकी कॉइल के कोड आ रहे थे, वो कस्टमर ने कॉइल के जो कनेक्टर थे वो ओपन किए थे, इस वजह से कोड आ रहे थे। तो अल्हम्दुलिल्लाह अभी हो गया। तो थैंक यू, आपने अपना इतना कीमती टाइम दिया।